खांसी हो रही है आप दोनों को। मैं अभी कफ सिरप लेकर आती हूँ। सुनो ना, कफ सिरप नहीं, मुझे कार ड्राइव करनी है और राहुल को स्कूल भी जाना है। मुझे पता है, एक मिनट। इसलिए तो मैं लेकर आई हूँ कॉफीज कफ सिरप। ये एक होम्योपैथी कफ सिरप है जिसे पीने से आपको बाकी कफ सिरप्स की तरह बिल्कुल नींद नहीं आएगी। ये एक नॉन ड्राउजी और नॉन एडिक्टिव कफ सिरप है जो कि बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ है और हर तरह की खांसी में कॉफीज एक असरदार मेडिसिन है। थैंक यू मेरी स्मार्ट बेबी। बाय राहुल। बाय मम्मा। बाय बाय बाय। आप भी आज ही ले आइए कॉफीज कफ सिरप और रखिए अपनी फैमिली को खांसी से सुरक्षित। आपकी ऑनलाइन होम्योपैथी फार्मेसी आज ही आइए।